हेलो फ्रेंड्स, वन प्लस लॉन्च करने जा रहा है उसका इस साल का फ्लैगशिप जो कि है वन प्लस 12 ऑन 23 जनवरी। वन प्लस 11 तो काफी बेटर था, वन प्लस 12 तो उससे भी बढ़िया होने वाला है। क्यों होने वाला है ये बताऊंगा इस वीडियो में। इसमें हमें मिलेगा स्नैपड्रैगन का 8 Gen 3 जो स्कोर करता है मोर देन 20 लाख से 92 बेंचमार्क स्कोर। तो गेमिंग काफी तगड़ी होने वाली है। साथ ही में इसमें हमें नए कैमरास देखने को मिलेंगे। जो मेन कैमरा होगा वो होगा सोनी का न्यू लाइटिया 808 सेंसर। ये 50 मेगापिक्सल के साथ आएगा, ओएस के साथ आएगा। साथ ही में इसमें हमें 64 मेगापिक्सल का एक टेलीफोटो लेंस भी मिलता है जो 3x तक ऑप्टिकल जूम कर सकता है। और उसके साथ ही 48 मेगापिक्सल का वाइड एंगल कैमरा। इसमें हमें 50 वाट का वायरलेस चार्जिंग सपोर्ट मिलेगा और 100 वाट का वायर्ड चार्जिंग का सपोर्ट मिलेगा। अगर आप ये फोन लेना चाहते हो तो 23 जनवरी से अमेजोन पे देख सकते हो।